नमस्ते दोस्तों। आज मैं खाने वाला हूँ दाल, एग ऑमलेट, ये फिश करी है पोटैटो से बनाया, ये पापड़ है, बेगुनी है, ये चिकन है और मेरा राइस और साथ में अपना नींबू। तो निचल लो थोड़ा सा, मैं खाने में मज़ा आ जाएगा। दाल से खा लो, दाल ले लो, सारे की दाल ले लो। अब देखिए मैं खा रहा हूँ अपना बेगुनी आ गया। देखिए कितना बड़ा है। बहुत स्वादिष्ट है। हम्म। हम्म। बहुत ही बढ़िया था। ये अपना मछली करी है, मछली, आलू है, पोटैटो। बहुत अच्छा। काटे कहाँ से आती है।
ये आपकी पापड़ बहुत बढ़िया। चिकन चिकन पोटैटो बहुत अच्छे से पकाया, खाने का स्वाद ही अलग है आ गया। बहुत बढ़िया मम्मी। बहुत अच्छे से पकाया। मजा आ गया खाने में। कितना अच्छे से हुआ। ये आटी है जगह तो सारी की सारी। मटन है, खा लो। तो पापड़ है।
बहुत ही बढ़िया। हाय तो हाँ बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो। मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर देना।